भारत के 5 सबसे अमीर लोग। नंबर 5 शिव नादर, इनकी नेटवर्थ 21.54 बिलियन डॉलर यानी 2140 करोड़ रुपए। नंबर 4 किस कैरोस पूनावाला, इनकी नेटवर्थ 21.5 बिलियन यूएस डॉलर यानी 2150 करोड़ रुपए है। नंबर 3 राधे कृष्णन दामनी, इनकी नेटवर्थ 27.6 बिलियन यानी 2760 करोड़ रुपए है। नंबर 2 पे आते हैं नाम मुकेश अंबानी, इनकी नेटवर्थ 88 बिलियन यूएस डॉलर यानी 7,26,957 करोड़ रुपए है। नंबर 1 पे आते हैं नाम है गौतम अडानी, इनकी नेटवर्थ 150 बिलियन यूएस डॉलर यानी 12 बिलियन 366,22,500 करोड़ रुपए। लाइक करते हैं इस वीडियो की।